Morning all of you. Today we have an interesting session regarding the interview of DMRC, and we know very well that customer relationship assistance jobs interviews are going on. और मैं एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ आप सब लोगों को कि हमारा एक स्टूडेंट गुनेश ही गॉट सेलेक्टेड इन गुजरात मेट्रो. इट्स अ मैटर ऑफ प्राइड फॉर ऑल ऑफ अस. हमारे बहुत से स्टूडेंट्स इस समय दिल्ली मेट्रो के लिए ट्रायल अप कर रहे हैं और इंटरव्यू दे रहे हैं, तो मैं आशा करता हूँ कि वे भी जरूर सेलेक्ट हो जाएंगे. और इस समय वे दिल्ली में ही है तो जरूर मेरा लेक्चर भी सुन रहे होंगे. तो फ्रेंड्स, आई बिलीव दिस सेशन इज फॉर यू ओनली, और ये एक डेमो सेशन है ताकि मैं आपको बहुत कुछ बता सकूँ कि आपको इंटरव्यू में क्या करना और क्या नहीं करना. So my colleagues are here with me. They'll ask questions और हम देखते हैं कि क्या कमी रहती है और क्या अच्छी बात रहती है इसके अंदर, ताकि हम लोग शेयर आउट कर सके आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स. सो हमारे साथ यहाँ पर रहनी है हमारी इंटरव्यू देने के लिए. रहनी, आर यू रेडी? यस. यू आर कंफर्टेबल? ओके. सो वुड यू लाइक टू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ फर्स्ट? यस सर, आई एम रजनी. माय नेम इज स्टूडेंट नेम. आई एम वेरी मच सिमिलर टू माय नेम. ओके. As I'm kind-hearted, cheerful, and an amiable personality, I hail from Sri Ganganagar, which is also known as food basket of Rajasthan. Right. आपके Sri Ganganagar को food basket क्यों कहा जाता है? Because here lots of wheat production. That's why it is food basket of Rajasthan. Okay. I got selected 2-time basketball team player and district level. That's nice. And I performed 4-time army band in stadium. Okay. On Republic Day and Independence Day. What is the reason? Like major question metros में पूछा जाता है कि आप metro में ही क्यों join करना चाहते हैं? ऐसा क्या है Delhi metro के अंदर कि आप इसमें आना चाहते हो? What is the reason behind it? It is a good profession and Delhi is the capital of India. Right. So everyone wants to go job in capital of India. Okay. And in the special focus of metro cities, because of metro we travel lots of cities. Right. And who people like the traveling, meeting new personality, and also traveling with the people. और जो भी ऐसा इसमें मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने करियर को बहुत बूस्टअप कर लूंगा क्योंकि मेरा इंटरेस्ट भी इसी फील्ड के अंदर है. राइट. सो इसमें आपको मालूम है कि सीआरए की जॉब के बारे में कुछ बता सकते हो ताकि हमारे ऑडियंस को भी कुछ बेनिफिट मिले ड्यूरिंग एन इंटरव्यू? Customer relationship assistant. Very good. So their work is to improve the cloud of passengers, and for some first aid if they have passenger some injuries or problem. So don't you feel that other than the crowd management, they are managing everything, they are providing good services to the customers, and even they get training regarding these points, right? So I believe that CRA post is very important for you, because during the interviews they would definitely ask you that what is the post of CRA, right? And this is quite necessary also. So I personally request the candidates, those who are preparing for interviews of particularly for CRA, they should prepare at least the job profile of CRA. That is very necessary for them. And other than this, they are getting even the trainings regarding how to handle, how to manage all these things. It is necessary. And I believe this would be more fruitful for all of you, right? And for interview people, what do you think? Like this job is like a challenging job where you are supposed to not only getting job, you have to give some exams also further, and you have to get promotions, and your job based on your further exams also. So are you competitive girl enough to handle all these things also? Yes, sir. Okay. Yes, please, sir. Tell me something. DMRC. DMRC performed Delhi Metro Rail Corporation. Its focus cities Ghaziabad, Noida, Gurugram, and Faridabad. Number of vehicles 314. And it's line train radar line, normal radar. So this is. Do you have any experience of like these jobs? No. Okay. Any hobbies you have? I'm very much adore in my hobbies. My hobbies are traveling, meeting new personalities, and cooking, and watching inspirational movies. Okay. I always hosted freshman and farewell parties in my college, and also won Miss Fresher and Miss Personality in my college. Tell me about your family. In my first of all, I'm proud of my family. Because of them, I'm in front of you, all respected people. In my family, 5 members including me, my parents and my siblings.
why do you choose this job? I'm choose this profession because I'm very much similar to this job. My hobbies, my strengths, according to this job. Like I'm, my hobbies are traveling, meeting new personalities. So I believe it. I'm choose this career. Wonderful. As sir has asked you some important questions, we have seen that सबने इनसे पूछा DMRC के बारे में. तो सबसे पहले तो मैं ऑडियंस को कहना चाहूंगा कि भाई DMRC के बारे में अच्छा सा नॉलेज गेन करके जाओ. दे वुड आस्क यू एनीथिंग, आपसे कुछ भी पूछते हैं. इवन मैं आपको एक छोटा सा हिंट देना चाहूंगा, अगर आप इंटरव्यू में जा ही रहे हैं तो आप ध्यान रखिए कि अपनी सिटी के बारे में आप बहुत अच्छे से कर लीजिए प्लीज, क्योंकि ये क्वेश्चन बेसिकली पूछा जा रहा है बहुत तेजी से. एटलीस्ट जिस जगह सर आप बिलोंग करते हो, अगर आप मेरठ से, अगर आप हैदराबाद से, जहां भी जिस जगह के भी आप हैं, उस जगह के और उस स्टेट के बारे में भी आपको कुछ नॉलेज होना चाहिए. तो दैट इज वेरी कंपल्सरी फॉर यू. सर ने अनदर क्वेश्चन पूछा अबाउट हॉबीज, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, क्योंकि इसी से ही पता लगता है कि आप जॉब प्रोफाइल में कितने इंटरेस्टेड हो गए, आपके बारे में बहुत कुछ पता लग जाता है. तो थोड़े से डिप्लोमेटिक रहिए, मेरा कहने का अंदाज ये है कि आप जैसे इन्होंने बोला मीटिंग न्यू पर्सनालिटीज, दैट्स वंडरफुल, मेकिंग न्यू फ्रेंड्स, नए लोगों से मिलना, नई जगह जाना, ट्रैवलिंग, इवन यू सिटेड, इट इज इंपॉर्टेंट बिकॉज दीज आर द पार्सल पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस जॉब. सो आई बिलीव दिस इज वेरी नेसेसरी फॉर एवरी कैंडिडेट. सो आई बिलीव सच हॉबीज विल बी वेरी वेरी फ्रूटफुल टू यू. मोरओवर माय सन हैज आस्क्ड यू अबाउट योर फैमिली, राइट? So that's wonderful. You have studied in a good manner, but it depends like which level of you are. Suppose कोई बहुत से बच्चे जो मुझसे कई बार पूछते थे सर हम हिंदी में इंटरव्यू दे सकते हैं, तो बिल्कुल आप हिंदी में दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है यार. आप हिंदी इंग्लिश मिक्स कीजिए और अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा. तो इट्स ऑन यू, जैसा आपका आज तक की एजुकेशन रही है, जिसमें आप कंफर्टेबल फील करते हो आप उसमें बोलिए. मगर आप इंटरव्यूअर को कभी ये चला के नहीं कह सकते कि सर मैं इंटरव्यू हिंदी में देना चाहूंगा, ऐसा कभी नहीं बोल सकते. आपको इंग्लिश रहना पड़ेगा, वो उसकी मर्जी है, वो आपसे हिंदी में पूछ रहा है इंग्लिश में पूछ रहा है. अगर आपको नहीं समझ में आ रहा, आप पार्डन प्लीज बोलिए, दोबारा रिक्वेस्ट करिए पूछने के लिए. मगर आप उसे साफ साफ इन शब्दों में कभी ना कहिए कि सर मैं ये इंटरव्यू हिंदी में देना चाहूंगा, क्योंकि आपकी जो जॉब है वो कस्टमर रिलेटेड है और कस्टम मतलब एक सर्विस प्रोवाइडर है. तो उसके अंदर अगर आप लैंग्वेज फ्लुएंट नहीं हो तो ये आपका ही ड्रॉबैक है, उनका नहीं है. तो आप सबसे पहले फ्लुएंट होइए, क्योंकि आप हैरान हो जाएंगे ये सुनकर कि जब आप सेलेक्ट हो जाएंगे एज ए CRA तो वो आपको स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस तक देंगे. तो डेफिनेटली इस जॉब की जरूरत है स्पोकन इंग्लिश, या फिर मैं कहूंगा इंग्लिश स्पीकिंग, इवन गुड फ्लुएंसी. तो ये जब वो आपको ट्रेनिंग दे रहे हैं तो आपका फर्ज है कि एडवांस में आप अपनी इंग्लिश इतनी अच्छी करके जाइए कि आप दोनों लैंग्वेज में बाइलिंगुअल रहिए. इवन आपको पंजाबी आनी चाहिए, इवन आपको थोड़ी मारवाड़ी भी आनी चाहिए, इंग्लिश भी आनी चाहिए, थोड़ा सा वर्सेटाइल रहिए. जिस जगह अगर आप मुंबई से बिलोंग करते हो, चेन्नई से बिलोंग करते हो, डिपेंड करता है आप किस जगह से बिलोंग करते हो, मदर लैंग्वेज के अलावा आपको इन लैंग्वेज के अंदर फ्रूटफुल होना चाहिए. तो मेरा ये मानना है कि हॉबीज को आप थोड़ा सीरियसली लीजिए प्लीज, आपका पर्सनैलिटी के अंदर बहुत बहुत चेंज आने वाला है. इवन बहुत से लोग, मैं आपको एक हॉबी बताता हूँ स्टूडेंट्स, एक हॉबी होती है रीडिंग. तो बहुत से लोग इस हॉबी से भी डरते हैं, वो कहते हैं सर रीडिंग बहुत कॉम्प्लिकेटेड है. मगर आप ये सोचिए, अगर आप रीडिंग बोलते हैं तो 90% उन बच्चों से बिल्कुल डिफरेंट है जो रीडिंग बोलना भी डरते हैं. इवन आप भी उसमें से है जिसको डर लग रहा है इस समय कि भाई रीडिंग मैं नहीं बोलूं, तो ये सच्चाई है. मगर आप डिफरेंस क्रिएट कर देते हो. हाँ, करना क्या होता है अब आप पूछोगे, तो नो डाउट आपके पास कुछ मटेरियल होना चाहिए, कुछ अच्छी बुक्स का मटेरियल होना चाहिए, कुछ अच्छे राइटर्स के नेम्स होने चाहिए, कहीं ना कहीं कुछ बातें तो आपको चाहिए. तो मैं ऐसे नहीं कहूंगा वन डे मिरेकल आप कर सकते हो, बट इट टेक्स टाइम, क्योंकि हम अपने स्टूडेंट्स को इन सब चीजों के लिए प्रिपेयर करते ही करते हैं. द नेक्स्ट थिंग विच सर एज आर्ट्स इंटेलिजेंट, व्हाई डू चूज दिस करियर, राइट? आप डीएमआरसी में क्यों आना चाहते हो, आप CRA क्यों बनना चाहते हो? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और मुझे लगता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके करियर का. इन्होंने जो भी बताया मैं कहूंगा अभी ये 50% है, अभी और बहुत अच्छा बताया जा सकता है. आप बता सकते हैं सर ये जॉब मेरे प्रोफाइल को रिलेट कर रहा है, जैसे आपने बोला सर मेरी हॉबीज जो है और ये है, मैचिंग कर रही है सर, विच इटसेल्फ आर माय हॉबीज, व्हाटएवर द जॉब प्रोफाइल इज देयर, इट्स नाइस. और देखो यहाँ पर आपको नई नई ट्रेनिंग्स मिलेगी, नए नए लोगों से डील करने का वे मिलेगा, आपको मैनेजमेंट का वे मिलेगा. तो आप जिस चीज में ट्रेंड होने जा रहे हो वो बहुत ही क्रिएटिव वे है, यानी कि एक क्रेजियस टास्क है. तो ऐसे जॉब को अपने आप में पाना एक बहुत ज्यादा बड़ी बात है, राइट? तो मैं चाहूंगा कि ऐसे जॉब में आप जरूर जरूर सेलेक्ट हो. यस, एनी मोर क्वेश्चंस प्लीज, टेल मी अबाउट यू सेल्फ, एनीथिंग इन 2-3 लाइंस यू वांट टू स्टेट समथिंग. आई एम अ वर्सटाइल पर्सनालिटी, माय फ्रेंड्स कॉल मी अ वर्सटाइल पर्सनालिटी बिकॉज़ ऑफ माय एडजस्टेबल नेचर. इट्स नाइस दैट इफ यू स्टेट दैट यू आर वर्सटाइल. देखिए दो चार वर्ड्स है आप सीख लीजिए इंटरव्यू में, अगर आपको बहुत बेनिफिट होंगे. जैसे इन्होंने एक वर्ड बोला वर्सटाइल, अगर आप ऐसा वर्ड यूज करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है. इसका मैं आपको मीनिंग बता देता हूँ, इसका मीनिंग होता है एडजस्टेबल, हर माहौल में एडजस्ट होने वाला व्यक्ति. तो अगर आप अपनी स्ट्रेंथ्स में या कहीं भी बोल देते हैं उन्हें सब मैं वर्सटाइल हूं, दे आर वेल वर्स्ड विद इंग्लिश, तो उन्हें अच्छा लगेगा. कुछ वर्ड्स है जैसे एफेबल और एक वर्ड होता है एमिएबल. तो दो वर्ड आप दोबारा सुन लीजिए, एफेबल और एमिएबल, इसका मतलब मिलनसार व्यक्ति. तो ये भी एक अच्छा वर्ड है, अगर आप अपनी इंट्रोडक्शन में या कहीं पर भी आपको मौका मिलता है अगर आप इस तरीके का वर्ड यूज करते हैं तो पीपल वुड डेफिनेटली अप्रिशिएट एंड दे सी दैट यस रियली आई वी आर गेटिंग नॉलेज फ्रॉम दिस वर्ड्स. तो आपको आपको कहीं ना कहीं इस वर्ड से बेनिफिट ही मिलेगा, आपको लॉस नहीं होगा. यस प्लीज. सो जैसा कि उन्होंने पूछा, आपने बोला योरसेल्फ,
सो इट्स नाइस. तो कई बार क्या होता है, इंटरव्यूअर आपको ये भी कह देता है कि ना आप अपने आप को एक शब्द में सिखा, हमें बताइए कि आप वन वर्ड के अंदर अपने आप को क्या कहते हैं. तो बता सकते हैं आप वन वर्ड में आप अपने आप को क्या कहना चाहेंगे? वेरी गुड, यू कैन स्टेट एनीथिंग. आप देखिए, आप इंडिपेंडेंट बोल सकते हो, आप करेजियस बोल सकते हो, आप इवन डिसेंट बोल सकते हो. आपके पास कोई ना कोई ऐसी स्ट्रेंथ जरूर होनी चाहिए जो पर्टिकुलर आपको रिजेंबल करे, और ड्यूरिंग एन इंटरव्यू वो शो भी होनी चाहिए कि आपके अंदर ये बात वाकई में है और ये टैलेंट आपके अंदर कैटर करता है. सर, एनी मोर क्वेश्चन यू वुड आस्क फ्रॉम हर? कोई क्वेश्चन सर आपको लगता हो? Do you have any plan of in future 5-year plan for, like? Yes sir, my short term goal is to get a job in this organization. Yes. And after some my long term goal is to get a respected position and gain some knowledge and experience. Chaliye, mera next question hai aapse, how long will you work with us? Aap kitne samay tak hamare sath kaam karenge? Sir, as we know, there is two types of satisfaction in life. Okay. First is job satisfaction and second is monetary satisfaction. When right. both are satisfaction move together, so there is no reason for me to make a move. Very as good. Long as I'm growing professionally, so the professionally, so there is no reason for me to make a move. वंडरफुल. तो आप कहना चाहते हैं कि सर बेसिकली लाइफ में दो तरह की सेटिस्फेक्शन है, एक है जॉब सेटिस्फेक्शन और दूसरा है मॉनेटरी सेटिस्फेक्शन. जब तक ये दोनों सेटिस्फेक्शन पैरेलल चलते हैं तो मेरे मुझे नहीं लगता सर इनमें कोई प्रॉब्लम आने वाली है. और मुझे लगता है कि सर इन सेटिस्फेक्शन अगर मुझे सेटिस्फाइड कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि मेरे को जॉब भी चेंज करना चाहिए, क्योंकि अगर मैं ग्रो कर रहा हूं तो मेरे लिए इनफ है. मोर ओवर मैं कहूँगा एक पंचलाइन दीजिए अगर यहाँ अपने इंट्रोडक्शन के इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर कि हाउ लॉन्ग विल यू स्टे विद अस. यू कैन से आई डोंट वांट टू बी रोलिंग स्टोन इन माय लाइफ. आप हिंदी में बोल सकते सर मैं अपनी लाइफ के अंदर रोलिंग स्टोन नहीं बनना चाहता, रुड़कने वाला पत्थर नहीं बनना चाहता कि सर कभी थोड़े दिन इधर काम किया फिर इधर क्या. मैं एक स्टेबिलिटी और अच्छी स्टेबिलिटी जॉब चाहता हूं ताकि मेरा वहां पर रेस्पेक्ट बनना शुरू हो. और आप जानते हैं कि अगर आप किसी काम को रेगुलर करेंगे तभी आपको रेस्पेक्ट मिलेगा. गुड, दैट्स नाइस. सो लाइक सपोज हम आपसे क्वेश्चन कर रहे हैं, आप हमें सीरियसली जवाब दीजिएगा कि सपोज यू डोंट गेट सिलेक्टेड इन दिस जॉब, व्हाट विल डू? मान लीजिए आपका सिलेक्शन नहीं होता तो आप क्या करेंगे? Okay. If I'm not selected, so at least I'm knowledgeable about my weaknesses. Right. And after some time, I'm again coming front of you. Okay. And I definitely get selected. That's nice. Really, मैंने कल अपने टिप में भी आप लोगों को बताया था ये DMRC वाले बच्चों को that if such a question would ask from you, आपके पास कुछ ऐसी बात होनी चाहिए सर, if I don't get selected, I'll definitely work again. मगर इस बात को एक बात को कहने की जगह आपके पास कुछ बातें होनी चाहिए. फिर से पंच लाइन दीजिए, I want to be like sir, I believe in try again. तो ऐसी लाइन फिर से एक पंच लाइन दीजिए ताकि अच्छा इंप्रेशन पड़े. मैंने कुछ वीडियोज ऑलरेडी बनाई है मेरे स्टूडेंट्स के लिए मेट्रो ट्रेन जो कि गुजरात मेट्रो के नाम से है, जिसमें मेरे स्टूडेंट का ऑलरेडी सिलेक्शन हुआ है, उसका लिस्ट में नाम आ चुका है. हिज नेम इज नोकवाल, भुवनेश नोकवाल. सो आई बिलीव दैट दैट्स अ प्राइड फॉर ऑल ऑफ अस. अब हमारे कुछ बच्चे इस समय दिल्ली मेट्रो के लिए भी इंटरव्यू दे रहे हैं, तो मुझे लगता है कि कल उनके इंटरव्यूज हुए और इवन अब 16 को भी है, तो मेरे को लगता है कि उनके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा बनेंगे और कहीं ना कहीं उनको बेनिफिट होगा. और मेरे वीडियोज से मेरे उन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स को भी बेनिफिट होगा जो इस समय मेरे पास नहीं आ पाए मगर वीडियोज देख रहे हैं, तो एटलीस्ट कहीं ना कहीं उन्हें बेनिफिट होने वाला है. तो देखिए क्वेश्चंस तो अबंडेंस है, जैसे हम अगर बोले तो आपकी वीकनेस क्या, क्या वीकनेस है, आप क्या बताते हैं? I easily forget people and few misfluency in English. So you mean to say you easily forget people? देखिए ये एक वीकनेस नहीं हो सकती, क्योंकि सबसे पहले आप इस लाइन को सुनिए, I easily forget people. देखिए अगर आप लोगों को माफ करना जानते हैं ना तो ये हर आदमी की बस की बात नहीं है, ये एक बहुत ही बड़ी बात है, ये बहुत ही बड़ी क्वालिटी आपके अंदर की आप लोगों को माफ कर सकते, तो मैं इसे वीकनेस नहीं कहूंगा. मगर आपने जो दूसरी बात बोली है सर आई एम लिटिल लेस फ्लुएंट इन इंग्लिश, यस दैट यू कैन से, एंड आई नीड टू इंप्रूव माय फ्लुएंसी इन इंग्लिश, यस दैट इज ओके, कि सर मेरी थोड़ी सी फ्लुएंसी गलत है, थोड़ा सा मेरे को लगता है सर फ्लुएंसी में थोड़ी सी और इंप्रूव कर सकती हूँ. हाँ आप ऐसी बात बोलिए इंटरव्यू के अंदर, इंटरव्यूअर आपसे जरूर इंप्रेस होगा और उसको लगेगा हाँ ये बिल्कुल सही बोल रही है, क्योंकि ड्यूरिंग इंटरव्यू भी वो आपको जज करता रहता है कि हाँ इसकी इंग्लिश का लेवल क्या है. देखिए बहुत से बच्चे क्या होते हैं बिल्कुल ही हिंदी में इंटरव्यू देते हैं, तो प्लीज मैं उनको एक सजेशन देना चाहूंगा अपने इंटरव्यू के बीच में कि वो एटलीस्ट अपनी सिटी के बारे में, अपनी फैमिली के बारे में और अपना इंट्रोडक्शन, एटलीस्ट ये तीन बातें हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भाषाओं में करके जाएं, क्योंकि लास्ट में कई बार इंटरव्यूअर आपको बोल देता है कि एक बार दोबारे से आप हमें इंग्लिश में अपने बारे में बताइए. अब देखिए जिस बच्चे की इंग्लिश नहीं अच्छी तो कम से कम वो अगर बातें उसने तीन पॉइंट्स याद किए तो उसमें से एक पॉइंट आ गया और वो अपना इंट्रोडक्शन बहुत अच्छे से दे देगा, तो अपने सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा कर पाएगा. तो मेरा मानना है कि आप तीन पॉइंट्स अपने बारे में, ये तीन पॉइंट्स अच्छे से इंग्लिश में करके जाइए और हिंदी दोनों में, ताकि इंटरव्यूअर अगर जज कर रहा है आपको लास्ट में तो प्लीज आप थोड़ा सा ध्यान रखिए इस बात का. देखिए मेट्रो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर ग्रोथ है, अबंडेंस है, और मेरे ख्याल से
बहुत से चांसेस है आपके पास, राइट? तो आपको क्या लगता है कि एज अ गर्ल आप इस जॉब को निभालोगी? आपको लगता है आप इस जॉब को कर पाओगी? कैसे आपको, आपके अंदर इतनी एनर्जी कैसे है? इस तरीके की जॉब तो ज्यादातर हम प्रेफर कर रहे थे कि बॉयज स्टफ को ज्यादा दें, तो आपके अंदर ऐसे क्या घट्स? I'm doing all the profession very clearly. Right. And I think in today's world, boys and girls are equals. So there is no matter ki, Wonderful. You should have some statement, clear-cut statement. Ki, sir, jab even metro ki jo first driver, to kahi baar dikhaya gaya ki even that has become a female only. हाँ, तो इट इज शोन दैट नाउ गर्ल्स आर कमिंग इन इंजीनियरिंग फील्ड, दे आर कमिंग इन स्पेस. जब कल्पना चावला जैसे इतनी दूर दूर इतना नाम कमा लिया है, तो हम तो सर अभी एक तरीके से सीड है और हम चाहते हैं हम भी ट्री बने और एक नाम कमाएं अपनी फैमिली का, राइट? तो आप कह सकते हो सर मैं ग्रो अप करना चाहती हूँ अपनी लाइफ के अंदर और चैलेंजेस एक्सेप्ट करती हूँ, मुझे चैलेंजेस बेहद पसंद है, राइट? सो रेखा, आपको क्या लगता है कि ना अभी इनके अंदर वीकनेस पार्ट क्या लगता है कि ये चीज़ अभी इनमें कमी लगती हो, ताकि हमारे ऑडियंस को कुछ पता लगे कि हाँ ये कमियां है भी जो हमें इम्प्रूव करनी चाहिए? कोई कमियां आप लोगों को लगती है कोई? सर साउंड में थोड़ा स्ट्रॉन्गनेस होनी चाहिए. ओके, थोड़ा आपकी जो साउंड है ना वो थोड़ी ऑडिबल हो. देखिए फ्रेंड्स, आप लोग भी बड़े ध्यान से सुनिए कि डिपेंड करता है वहाँ तीन मेंबर है कि दो मेंबर है. वैसे तो मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि तीन चार मेंबर होंगे, पर आपकी जो ऑडिबल साउंड है वो सबको सुनाई देनी चाहिए. और प्लीज आपका जो आई कॉन्टेक्ट है वो बड़े ध्यान से समझ लो मुझसे कि अगर मैं इन दोनों को आई कॉन्टेक्ट कर रहा हूँ तो मैं चाहे एक मुझसे क्वेश्चन पूछे तो भी मुझे इनको जरूर देखना है. हाँ, इनको कम देखना है मगर इनको इग्नोर नहीं करना. हम क्या करते हैं, जो हमसे क्वेश्चन पूछते हैं हम उसकी तरफ देखते रहते हैं और जवाब दे देते हैं, तो ये गलत होता है. जब आप एक को जवाब दे रहे हैं आप बाकियों को भी थोड़ा थोड़ा देखिए, बाकियों को आप ग्लास कीजिए और जो इंटरव्यू जो आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं आप उनकी तरफ ज़्यादा देखिए, तो मेरा मानना है कि आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे. और सर वीकनेस आपको कोई लगती होगी? सर ये और कमी मुझे लगा कि यू डोंट फील. तो देखिए मुझे जो कमियाँ लगी आपके अंदर उसमें सबसे जो मेजर वीकनेस है वो अभी भी मैं ये कहना चाहूँगा कि आप जब स्पीक करते हैं तो आप थोड़ा सा लय बनाते हो, जैसे आई वॉन्ट, तो ये चीज़ आप अभी भी और ब्रेकअप कीजिए. अगर आप इनको ब्रेकअप कर लेंगे तो आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है. इवन आपको वर्ड्स पता है, आपकी वोकैब अच्छी है, मैं कहूँगा आपकी इवन ग्रामेटिकल भी कम गलतियाँ थी, कोई इतनी हार्ड एंड फास्ट नहीं थी, इवन ग्रामर देखी भी नहीं जाती इंग्लिश के अंदर, आप बोल रहे तो बोल रहे. पर यह बात है कि जब आपका लय बनता है तो उस समय ज़्यादा ये जो हेल्पिंग आप लेते हो, हेल्प्स लेते हो कि मैं ये क्या इस तरीके लेते हो, इनको भी अगर आप अवॉइड कर दो तो आपको बेनिफिट मिलेगा. तो मेरा मानना है कि अगर आप इस तरीके की वीकनेस अपनी अवॉइड कर लो तो यू इट विल बी एन आई सेकंड टेक ऑन योर पर्सनालिटी ऑल्सो. और ये एक ऐसी जॉब है जिसके अंदर आपको बहुत ही कम मेहनत में बहुत ही अच्छी जॉब मिल रही है और बहुत अच्छा पैसा कमाने का चांस मिल रहा है, जहाँ पर आपकी सेफ्टी भी है, सिक्योरिटी भी है. तो मेरा मानना है कि ऐसी जॉब आपको बिल्कुल नहीं छोड़नी चाहिए और हर कैंडिडेट को ट्राई अप करना चाहिए, राइट? So definitely we assure you that you'll get selected, right? So our best wishes to you people, those who are listening over there, right? So thank you friends. Thank you.